मैं ना अभी इन तीनों को नहला के लाई हूँ और ये तीनों ना मतलब थोड़े थोड़े सूख गए, लेकिन इन तीनों का ध्यान पता है कहाँ है? यहाँ पे कहीं ना कबूतर है। तो ये पीकू तो मस्त से कबूतर के पास ही गई है। अभी वो उड़ गया तो सिम्बा ने इस तरफ देखने लग गया। क्यों? हाँ पिकड़ू, ओ हीरोइन, ओ हीरोइन, क्या ढूंढ रही है तू? क्यों भाई? मोजो, ओए तू तो दिखा। सबसे ज़्यादा गीली ना ये मोजो ही रहती है, पीकू। और ये देखिए कहाँ कहाँ चढ़ रही है भाई साहब। इस लड़की को तो क्या ही कहना, कहीं भी चढ़ जा रही, कहीं भी घुस जा रही है, कहीं भी घुस जा रही है लड़की, कहीं भी। और सिम्बा और इसको देखिए, यहाँ कबूतर है ना, बस यहीं पे लगे हुए हैं, लगे हुए हैं।